जो लोग कहते हैं ना कि घर में कबूतर रखने से गुनाह होता है, तो मैं आपको एक बात बता दूं कि लोगों के बातों पे नहीं जाना चाहिए। जिस घर में जादू वगैरह हो, उस घर में अगर कबूतर एक मरतबा बच्चे निकाल दे तो वो जादू भी ख़त्म हो जाता है। और आप लोगों को पता होना चाहिए कि हज़रत इमाम हुसैन के कातलों पे, दुश्मनों पे ये कबूतर लानत भेजते हैं। और हम ये कुछ लोग कहते हैं कि ये दरबार में होना चाहिए। लाजमी नहीं है कि दरबार में हर चीज़ होनी चाहिए, अपने घर में भी रखें। शौकिया तौर भी लोग रखते हैं, लाजमी नहीं है कि आप बाजी के लिए उड़ाएं। ये कबूतर बड़ी अच्छी चीज़ है, क्योंकि जो अगर देखें हज़रत इमाम